I welcome you all again. Last session of this conference. I know it is very hectic, and you people are here for the last 2 days, and thank you for that. We are experiencing a lot of issues when there are conferences, because everything happens except the academic dates. So we try to keep both the options with us, where there are discussions, and that discussions are truly academic. And this session, the most awaited session, because you know, media is the charm, from the professionals to the ordinary and commoners. Everybody wants to listen and be a part of the media. So this session, we thought like that, let us have a panel on media and elections, because it has become, for some, it has become a party to the electoral process, not only to the process, but to but they are subscribing institutional affiliations as well. These questions will be debated in this panel. I request the chair of this session, Mr. Kinsuk Naksav, to please join us of this session. He is going to chair this session, and you will find certain inputs during that. And he is there with us on the valedictory session as well as guest honor. He was kind enough to come, that since media is there, I should be a part. I thought, I requested that I should keep him here. So he agreed kindly. So now I request Ms. Arfa, in fact, Dr. Arfa Khanam, she is a media sensation now, that everyone is asking, is Arfa coming? So she has come. So please join us on the panel. And I'll call Mr. Amasaf from BBC. He is with us for the last 2 days. Most of you are now acquainted with him. You will quite listen to his discourse now in just a few minutes. I now request Ms. Niloufar Surabardi, a freelancer, and you will have a very sharp input regarding the media and the politics. I expect, and my expectations have been true for the last 2 days. And another that is announcement, that there was another participant, Prashant Jha from Hindustan Times. Just last night I received a call. His chief has asked him to report in UP. Has to cancel his flight. He went to UP, and now he is the national political editor of Hindustan Times. So I just, since he excused me, and he said that I will compensate this, he will soon be joining us in coming days. So on his behalf, I am saying sorry. The another that very distinguished participant to this conference is Professor Asim Prakash from TIS. So Hyderabad is the head of the public policy and governance center of the, and he was supposed to speak in the last session, but there is a student strike, and when a student strike, nothing happens, because what they wish that actually happens. So we adjusted his session quite that is, this is going to come and he'll be with us. So the panel is with the chair, so please go on and manage the chair, sir. Thank you. Welcome everybody to this panel on media and politics. Politics to hum hamesha media mein hai, media bhi politics mein hai. But in recent days, I think there's a lot of complaints. Jab se media expand ho gaya hai, jab se social media aa gaya hai, so there are a lot of complaints ki media is trying to influence politics. Of course, in the past also it had been so. Even in the independence movement, there were media which were fighting for independence, and there were media which represented British interests. तो ये कहना तो सच नहीं हुआ कि जो इंटरफेरेंस है नई बात है, नई बात है, बट द मीडिया बहुत पर्चेस हो गया, क्योंकि आप उन दिनों अखबारें होते थे, उसके बाद टीवी आए, सोशल मीडिया है, जिसके ध्यान दिया नहीं है. तो इस संदर्भ में मैं पूछना चाहूंगा आप लोगों से, मेरे पैनलिस्ट से, इसके बारे में. एंड सिंस जिनका स्टूडेंट स्ट्राइक है उनको मैं प्रायोरिटी दूंगा, तो आप इसके बारे में क्या कह सकते हैं, आप अपने इनिशियल ऑब्जर्वेशन दे दीजिए. Many other higher education institutions are also facing the brunt of fund cuts and consequent strike because of the scholarship. So I have to be there yesterday and today also, because being part of the management committee, again I have to sit with them.
So I beg your forgiveness for that. I'll quickly place my views or my thoughts in front of the distinguished panel and the esteemed guest here. What I intend to speak is not about media, but yes, surely this the political and the policy process also influences the media. You ask the jury, once I speak, you can decide who influences whom. I'll make few theses on the socio-political process, followed by policy development in the last few years, and then to relate how they influence each other, followed by an understanding of a thesis on nature of Indian state and democracy. So I'll be very quick, I'll not take 10 minutes of your okay. So the first thesis which I want to place for you about is about the nature of party system and the political process. 1998, yesterday, in the first session, I heard about the four stages of Yogendra Yadav. So one of the stages which he talked about, 1998, when with the ascendance of the regional parties, he gave a very interesting and provocative thesis, saying that India has arrived for a multi-party democracy system. What he meant by multi-party democracy was that there's a presence of number of parties at the level of the state, which correlates at the national level to an appearance of a multi-party system. But the national level still leaves you thinking about two or three parties. So I'm just moving, touching this thesis forward. What I'm trying to put forth for consideration is there's a plurality of political parties which have emerged. There's no doubt about that. But this political plurality has not translated into any social plurality. What this thesis means is basically that if there's a political plurality, that means should mean that there are different political viewpoints emerging from different regions. But what is happening as an impact of a majority democracy, as an impact of a tilt towards a right-wing politics, most of the political parties react to the agenda set by the political dominant political force. So instead of having a political plural agenda representing their region, communities, and so on and so forth, the agenda is set by reacting to the dominant political force, and in fact reinforces the same agenda in a very certain sense. Whether it's the temple visits of the opposition leader, or the responding to the mythological claim of the Mahabharata through Ramayana, my mythological claim of you understand what I refer. So the esteemed leader says, the leader says about Ramayana, and the opposition reacts to the Mahabharata. So it's the same, it's a reaction to the agenda without setting an alternate political discourse. That's my first point. Second point is that there is a general understanding that the media with your kind permission, there is a kind of perceived understanding that the media is responding to the dominant political force either through half truth or on certain occasions which is some kind of false reporting or a fake reporting. This is a kind of perception, followed by the second perception is there is a lot of things which happens in the social media and social medias are for the believers and the non-believers. The group was very clear. The believers, this is from non-believers. So they all believe in what their friends circulate. They don't believe in the others. So suppose I make up the thesis which I want to put forth for your consideration here is that suppose I circulate a news that Afrozab comes and beats me up every morning. But there is an audience for that. Why do you believe that? So is there somebody is believing that? So my thesis here is that it's not about the veracity of about guarding your privileges of an upper caste dominant. Let me read this. The point I'm trying to push further is that I may dissect and understand that something which is being said it's wrong, but I also know that my privileges, my caste position, my social location
is preserved by this political regime. And that makes me adhere to that false propaganda. They are instant, if all of you read newspaper, the instances are instances which make you believe in that. Pick up the case of UP, which when upper caste does violence, not law and order, it's encounter killing. But the lower caste strikes back, it was a law and order problem. So this is the way the narrative is constructed, and you want to believe, in order to protect your privileges, you're ready to believe the fake news. It's not that nobody knows that it's not a fake news, the fake news, or it's an honest news. It's about protecting your privileges, protecting your guys. So that's why you tend to believe what being the divides between the believers and the non-believers. Now, before I get to the political process, the third very critical point which I want to raise is that, which is for the first time in the political history of India, a chief minister goes to the assembly and defends an authoritarian regime, which is a police state, which is the encounter killing of the UP. This is defended in the assembly, on the floor of the assembly. I am raising this point is because the socio-political process and the final policy outcome, the intermediary institution, state assemblies or the parliament. So here is a chief minister who on the floor of the house defends name of democracy. In the name of democracy, that encounter killing will go on. Now, after giving these two points and putting it and trying to just give a description of what happened in the UP assembly, I want to push three policy measures which has pushed you towards an authoritarian majoritarian state. The first is the pending Citizenship Act in the parliament, which declares Hindu to be a legal state, a citizen, but not the Muslims. So what a connection which I am trying to draw here is in front of you is that there is a relationship between the socio-political mobilization, the political process and the policy process. The second issue, I say democratic, authoritarian, majoritarian state, I'm not leaving it to the only social or political domain. The second point I want to institute is the ushering of the GST. What GST in effort does, one nation also means one religion, by the way, I'm not getting into that point. One nation, where GST means here is that you have, now state does not have any resources which they can raise on their own and spend on their own. It is at the mercy of the central government. And the central government will decide who will get what kind of resources. And if you see the underlinings of the current finance commission which has been constituted, which is not going to divide resources on the basis of population, and that is 2011 population. 2011 population does not get reflected into political representation, but it will get reflected into finance allocation. That means the smaller states will have less and less resources from the central government. That's how the resources are. The third point, which is there for certain, for a period of time, it's not limited to this particular regime. I'm talking about the centralization, which was incipient regime also, is about the around 10 to 11 states have qualification imposed who can contest for the panchayat elections. You need to have certain qualifications, certain educations to even stand for elections. There's no other such eligibility besides for a parliamentary election. So see what the pieces which I'm trying to put forth to you, there is the political, socio-political process, which is based on political singularity, it's based on certain kind of privileged notion of democracy. Democracy anyway, people did democracy as a liberal democracy started with the proper. So I think it's a privileged notion of democracy, which it wants to protect, which is the socio-political process gets translated, mirrors into the in the policy process of imposing the same authoritarian centralized state. As a result of it, what the character of the state which emerges here is that state which uses the power of the state
for mobilization of socio-political and economic resources to retain the social hierarchy, which is buttressed through economic market forces. This is the broad thesis I'm giving you about the Indian state, which basically means that the socio-political process supplemented by the policy process will not question inherent inequality, which is social inequality, which is there. I'm not talking about economic inequality at the moment. I'm talking about privileges of a social question, privileges of the caste. So it is not question that. On the other hand, your economic processes of privatization, your economic processes of revenue distribution allocation is also going to retain that central character of the state, which is centralized. So that privilege, that gives supremacy to the privilegiation of democracy, a central state apparatus, which banks on certain variety of majoritarian democracy, which has a basis in religion. Thank you so much. Respected Chair, my guest, meri dost Arfa, meri dusri co-panelist, Madam Sohrawardi, MANUU ke office bearers, professors, teachers, faculty, aur students. Kingshuk Nag sahab ne meri ek problem aasan kar di ki main kis zaban mein se baat karun. Chunki main Maulana Azad ke naam se jude is idare mein khada hoon, Wali Dakkani ki sarzameen mein khada hoon, to maine socha tha ki main Hindustani, Urdu, Hindi zaban mein hi baat karun, lekin ye soch raha tha ki angrezi mein bolun, lekin ye masla khud Chair Kingshuk Nag ji ne solve kar diya. तो मैं आपसे मिली जुली जबान में हिंदुस्तानी, हिंदी, उर्दू, अंग्रेज़ी में बात करूँगा. और मैं पहले बता दूँ कि मैं कोई एकेडमिशियन, कोई स्कॉलर नहीं हूँ. मैं एक जर्नलिस्ट हूँ, एक सहाफ़ी हूँ, एक पत्रकार हूँ. तो मुझे अपने जर्नलिज्म के दौरान जो चीज़ें सीखने को, ऑब्ज़र्व करने मिलती हैं, उन्हीं की बुनियाद पर जो मेरी थोड़ी बहुत राय, नाक़िस राय बनी है, मैं सिर्फ वो आप शेयर करूँगा. बाज़ बातें आप शायद मुत्तफिक हो जाएं, बाज़ बातों से आप इनकार करेंगे, और अगर कुछ सवालात होंगे तो ऑब्वियसली मैं कोशिश करूंगा आपके सवालात का जवाब देने के लिए. आज अब जबकि हम 23 फरवरी को यहां पर बात कर रहे हैं और 22 फरवरी को ये सेमिनार, ये कॉन्फ्रेंस शुरुआत हुई, आप सब जानते हैं कि 22 फरवरी को मौलाना आज़ाद की वफ़ात हुई थी. मैं अपनी बातचीत की शुरुआत उन्हीं से करूंगा, और मैंने अफरोज़ भाई से, जो इस कॉन्फ्रेंस के कन्वीनर हैं, सबसे पहले मैं सिर्फ ये कि उनका शुक्रिया अदा करूंगा कि उन्होंने मुझे बुलाया, बल्कि मैं उन्हें मुबारकबाद भी देना चाहूँगा. शानदार कॉन्फ्रेंस को ऑर्गेनाइज़ किया, देश भर के लोगों को बुलाया, बड़ी अच्छी बातचीत हुई, और ख़ासकर नौजवान इतने सारे हैं, हम लोग और एकेडमिशियन, स्कॉलर, जर्नलिस्ट तो मिलते रहते हैं, लेकिन जहां स्टूडेंट्स से बात करने का मौका मिलता है, वो मेरे लिए ज़ाती खुशी की बायस होती है, वजह होती है कि मैं डायरेक्टली स्टूडेंट से बात कर सकता हूं, उनसे इंटरेक्ट कर सकता हूं. तो उसके लिए मैं डॉक्टर अफरोज़ आलम का तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ. टॉपिक मुझे दिया गया है और मैंने अफरोज़ भाई से जो मशवरा करके फ़ैसला किया है, उसका मैंने दिया है द पॉलिटिकल डीमोनेटाइजेशन ऑफ मुस्लिम्स पोस्ट 2014 एंड द रोल ऑफ मीडिया. ये डीमोनेटाइजेशन एक लफ्ज ऐसा है, नोटबंदी आप लोग सुन रहे थे, तो मुझे लगा कि क्यों ना इसको मैं सियासत से जोड़ के देखूं. और टू बी वेरी ऑनेस्ट, ये भी मेरा अपना इजाद किया हुआ लफ्ज नहीं है. मैंने ये प्रोफेसर मुकुल केसवन का एक टेलीग्राफ में पीस आया था, तो मैंने उस एक लफ्ज़ को वहीं से चुराया, उस हेडलाइन को वहीं से चुराई है, और इसी की बुनियाद पर मैं अपनी बातों को थोड़ा सा एक्सपैंड करने की कोशिश करूंगा कि क्या वाकई आज की तारीख में मुसलमानों की सियासी हैसियत कंप्लीट ख़त्म हो गई है, पॉलिटिकली डीमोनेटाइज्ड हो गए हैं आज, और ख़ास करके 2014 के बाद से. तो
2014 में जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट चुनकर आए भारत में, मेरा ख्याल है अगर मैं सही नहीं गलत नहीं हूं तो 22 या 23 हुए थे, जो कि 1952 के बाद से सबसे कम कहे जा सकते हैं, चूंकि 1952 में जितने लोग थे 25 लोग थे, आज तकरीबन 22 या 23 हैं। लेकिन 1952 की जो हाउस थी वो मेरा ख्याल है 489 थी, 490 के आसपास थी, प्रोफेसर असमर बेग यहाँ मौजूद हैं, मैं गलत हूँ तो ज़रूर सही करें। आज हम 543 में 22 या 23 हैं, या अगर अजमेर और आप उस अलवर की सीट जोड़ दें तो उसमें भी कोई मुसलमान नहीं है, लेकिन बीजेपी की सीट भले से कम हो गई हो लेकिन 543 में मुसलमान सिर्फ 22 या 23 हैं। कई सारी देश की असेंबलीज हैं जहां खासकर बीजेपी रूल कर रही है, बीजेपी जहां पे हुकूमत कर रही है, उसमें गालिबन एक भी मुसलमान मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली, एक भी मुसलमान एमएलए नहीं है। 18 से 19 स्टेट्स में बीजेपी इस वक्त हुकूमत कर रही है। 2014 में जब बीजेपी पहली बार अपनी बुनियाद पर, अपनी बल पर सरकार बनाने में कामयाब हुई थी, उस वक्त 5 या 6 स्टेट्स में बीजेपी थी, आज तकरीबन 18-19 स्टेट्स में बीजेपी है और कांग्रेस सिमट कर 5 या 6 स्टेट में रह गई है। तो जब इंडियन मुस्लिम्स की बात होती है, हिंदुस्तान के मुसलमानों की बात होती है, तो जैसा कि मैंने जिक्र किया कि मौलाना आज़ाद के नाम से जुड़े इस इदारे में हम यहाँ खड़े हैं, मौलाना आज़ाद की जामा मस्जिद की जो 23 अक्टूबर 1947 की तकरीर है, हम सब उसे बहुत कोट करते हैं। कल भी सोशल मीडिया पर उस तकरीर को, जामा मस्जिद की जो एक हिस्टोरिक स्पीच है उनकी, और बिलाशुबा दिस वाज वन ऑफ द फाइनेस्ट पॉलिटिकल स्पीचेस ऑफ द 20th सेंचुरी, इसमें यकीनन कोई शुबा नहीं है। लेकिन अगर हम बहुत गौर से और तफसील से पोस्ट 47 मुसलमानों की पॉलिटिक्स को, उनकी सियासत को समझना चाहते हैं, तो मैं 2-3 और स्पीचेस का हवाला दूंगा जिनके बारे में अमूमन कम बातें होती हैं। अप्रैल 1946 में मौलाना आज़ाद ने लाहौर से निकलने वाले एक मैगज़ीन चट्टान, जिनके एडिटर सोरिश कश्मीरी थे, उनको उन्होंने एक इंटरव्यू दिया था। मुझे लगता है कि उस इंटरव्यू को भी हमें ज़रूर पढ़ना चाहिए, हालांकि वो हिंदुस्तानी मुसलमानों के बजाय ज़्यादातर पाकिस्तान और पाकिस्तान के फ्यूचर के बारे में थी, और उन्होंने उस इंटरव्यू में जो जो बातें कही थी वो तकरीबन सारी बातें सही हुई। तो ये मैंने जिक्र किया कि अप्रैल 1946 में मौलाना का एक स्पीच है, सॉरी एक इंटरव्यू है जो उन्होंने शोरिश कश्मीरी को दिया था, जो चट्टान मैगजीन में के लिए वो एडिटर थे, लेकिन वो बाद में जो मौलाना आज़ाद पर उनकी किताब आई उसमें उन्होंने उस इंटरव्यू का जिक्र किया। उसके अलावा HS सोहरावर्दी जो प्रीमियर ऑफ बंगाल थे, उन्होंने खलीकुज़्ज़मा साहब जो उस वक्त यूपी के बड़े नेता थे मुस्लिम लीग के, और उस वक्त तक वो पाकिस्तान नहीं गए थे, उन्होंने 27 सितंबर या 10 सितंबर, मुझे याद नहीं, बट बहरहाल सितंबर 1947 में ख़त लिखा है, और उसमें वो बात करते हैं कि अब मुसलमानों का क्या होगा और हमें क्या करना चाहिए। मुझे लगता है कि उस ख़त को हमें ज़रूर पढ़ना चाहिए। अभी इस महीने की जो फ्रंटलाइन की मैगज़ीन है, जिसमें AG नूरानी साहब ने उस अपने आर्टिकल में उस ख़त का ज़िक्र किया है, मुझे लगता है वो ख़त हमें ज़रूर पढ़ना चाहिए। एक तीसरी तकरीर जो मौलाना दिसंबर में जाकर लखनऊ में देते हैं, ऑल इंडिया मुस्लिम उलमा कॉन्फ्रेंस थी वहाँ पर, उसमें ऐसा बताया जाता है कि 60-70 हज़ार मुसलमान थे, और उसमें वो जो बातें करते हैं, मुझे लगता है कि इंडियन मुस्लिम्स, इंडियन पॉलिटिक्स को, मुस्लिम पॉलिटिक्स इन इंडिया को समझना है, तो मुझे लगता है कि वो एक मौलाना की उस तकरीर को भी ज़रूर हमें पढ़ना चाहिए। अगर हम उन चीज़ों को पढ़ते हैं तो हमें लगता है कि आज जो हम 2014 के बाद के हालात को देख रहे हैं, जो ये वर्ड मैं क्वाइन कर रहा हूँ, द पॉलिटिकल डीमोनेटाइजेशन ऑफ इंडियन मुस्लिम्स, तो उसकी जड़ें हमें कुछ हद तक वहाँ समझने को और देखने को मिलती हैं। लिखने वाले ये लिख रहे हैं, पॉलिटिकल साइंटिस्ट ये लिख रहे हैं, इंटेलेक्चुअल्स ये लिख रहे हैं कि आज इस मुल्क में, हिंदुस्तान में जो मुसलमानों की हालत है, क्या वो 1857 के आसपास के हालात हैं या 1947, 46, 48 के हालात हैं,
कुछ लोग ये लिख रहे हैं कि 1935 गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट के आने के बाद 1937 में जब पहली बार कांग्रेस यूपी में सरकार बनाने में कामयाब होती है, उस 1937 से 1947 तक का जो 10 साल के हालात हैं मुसलमानों के, क्या आज मुसलमान उन्हीं हालात में वापस खड़ा है और वो उन्हीं परेशानियों से गुजर रहा है जो 1857 में या 1937 और 1947 के बीच में है? ये मेरा काम नहीं है, ये एकेडमिशियन और एक्टिविस्ट और इंटेलेक्चुअल्स प्रोफेसर मुजीबुर रहमान, प्रोफेसर असमर बेग हमारे बीच मौजूद हैं, उन लोगों का काम है तलाशना इसकी वजह और इसको इंक्वायरी करना कि क्या वाकई वो हालात हैं। मैं तो सिर्फ डेटा और फैक्ट्स की बात कर रहा हूँ। और 2014 में यूपी में जब अमित शाह 73 MPs के साथ कामयाब हुए, जिसमें एक भी मुसलमान MP जीत कर नहीं आ सका, उसके बाद जो असेंबली इलेक्शंस हुए उसमें BJP ने शायद एक मुसलमान को टिकट दिया था, वो भी जीत कर नहीं आया, और उसमें जो मुसलमान MLAs हैं वो बहुत कम हैं जाहिर है। तो ये मामला सिर्फ मुसलमानों के MLA या MP होने का नहीं है। 4 करोड़ मुसलमान यूपी में रहते हैं तकरीबन, उस 4 करोड़ मुसलमानों का यूपी के डिसीशन मेकिंग प्रोसेस में कोई रोल नहीं है। ये इट्स ए पॉलिटिकल क्वेश्चन, ये सिर्फ मामला तादाद की और इसकी नहीं है। इससे पहले भी 70 MLA हम देख चुके हैं कि यूपी में उन्होंने कुछ नहीं किया, मुसलमान MLA, इसलिए मामला सिर्फ तादाद की नहीं है, नंबर्स की नहीं है, मामला सिर्फ ये है कि डिसीशन मेकिंग प्रोसेस में यूपी में इस वक्त 4 करोड़ मुसलमानों का कोई नुमाइंदा नहीं है। अगर हम रिजवी साहब जो वज़ीर हैं, माइनॉरिटी वेलफेयर मिनिस्टर हैं, वो नाम के लिए यकीनन हैं, लेकिन आप सब जानते हैं और हम सब जानते हैं कि डिसीशन मेकिंग प्रोसेस में उनका कितना दखल है। तो जब आप पॉलिटिकली डीमोनेटाइज्ड हो चुके हैं या हो रहे हैं, उसका सिर्फ तादाद से ताल्लुक नहीं है, जैसा कि मैं बार बार रिपीट कर रहा हूँ, उसका अमली ज़िंदगी में, हमारे आम जीवन में, आम रोज़मर्रा की ज़िंदगी में उसका असर होता है, उससे एक मैसेज जाता है टॉप टू बॉटम। आज 2014 के बाद से जो लिंचिंग हो रही है, तकरीबन 35 लोगों को मारा जा चुका है, ट्रेन से खींच कर किसी को मारा गया, किसी को किसी के घर से खींच कर मारा गया, जो अखलाक दादरी के मोहम्मद अखलाक से जो सिलसिला शुरू होता है वो राजसमंद के अफजलुर तक जो 35 या 36 लोग मारे जाते हैं, वो इसलिए मारे जाते हैं क्योंकि जो मारने वाले हैं उनको पता है कि देर इज़ एन इम्प्यूनिटी फॉर देम, उनका कुछ नहीं होगा, क्योंकि इस मुल्क के इस वक्त के हालात ऐसे हो चुके हैं कि आप अगर किसी मुसलमान को मारना चाहते हैं तो आपके लिए किसी हिंदू को मारने के मुकाबले ज़्यादा आसानी होगी। ये एक मेंटालिटी है और ये किस सोच है, वो ये सोच उस वक्त बनती है जब आपको पता है कि मैं जिसको मार रहा हूँ उसकी कोई पॉलिटिकल करेंसी नहीं है, उसकी पॉलिटिकल करेंसी इस वक्त मुल्क में ख़त्म हो चुकी है। तो एक मैंने बताया कि लिंचिंग में सिर्फ 35 जाने गई हैं, कोई बहुत ज़्यादा, हिंदुस्तान अगर 1.2 बिलियन लोग अगर रहते हैं तो 35 कुछ भी नहीं है, उससे ज़्यादा रोड हादसे में लोग मारे जाते हैं। लेकिन उस एक मौत के जो पॉलिटिकल इम्पैक्ट है, जो सोशल इम्पैक्ट है, वो अहम है। लोगों में इस वक्त दहशत है। मुसलमान फैमिली से बात करें आप, मेरी अपनी फैमिली के लोग जो ट्रेन में सफ़र करते हैं, उन्होंने खाना नॉन वेजिटेरियन ले जाना बंद कर दिया है, वो चिकन और मटन और कबाब इन चक्करों में पड़ते ही नहीं है, या तो वो ट्रेन का खाना खाते हैं या रोटी और सब्ज़ी खाते हैं, इस डर से कि पता नहीं कब मैं सफ़र करूं, क्या हो जाए, मेरे टिफ़िन को कोई चेक कर ले, उसमें चिकन हो कि मटन हो कि बीफ हो, ये बहस तो बाद में होगी, पहले उसकी जान चली जाएगी। ये दहशत, जाने ऐसा नहीं है कि पहले नहीं गई हैं, लेकिन अगर आपको ट्रेन करने में भी दहशत हो, आपको अपने टिफ़िन बॉक्स ले जाने में ये दहशत हो, 10 बार आप सोचें। मेरे अब्बा जान दाढ़ी रखते हैं, कुर्ता पजामा पहनते हैं, वो जब मुझसे मिलने दिल्ली आते हैं और पटना, मेरी अम्मा हवाई जहाज़ में चढ़ने से डरती हैं तो सिर्फ ट्रेन से जाते हैं, तो मैं जब उनको राजधानी में 5:15 पर छोड़ता हूँ रेलवे स्टेशन पर, तो जब तक अगले दिन सुबह 6 बजे आसपास वो पटना नहीं पहुँच जाते, मैं 10 बार फ़ोन करता हूँ उनको, अब्बा सब खैरियत तो है, सब ठीक तो है, चूँकि वो कुर्ता पजामा पहनते हैं, दाढ़ी रखते हैं और बिहार के हैं, इसलिए बोलने की आदत है, कभी भी किसी से ट्रेन में किसी बात पे राय देने में वो पीछे नहीं रहेंगे,
कौन सी राय उनकी जानलेवा बन जाए ये आप नहीं जानते हैं, ये दहशत है। इसलिए वो 35 लोग जो मारे गए वो तादाद उसकी अहमियत नहीं है, उसकी अहमियत ये है कि मेरी अम्मा गोश्त खाती हैं, कबाब खाती हैं, लेकिन वो ट्रेन में अब गोश्त और कबाब नहीं ले जा सकती हैं। मेरे अब्बा चूँकि दाढ़ी रखते हैं, कुर्ता पैजामा पहनते हैं, इसलिए वो ट्रेन में खैरियत से अपने घर पहुँचेंगे कि नहीं, ये मुझे फिक्र रहती है जब तक मैं दूसरे दिन उनसे बातें न कर लूँ। पब्लिक अफेयर में हम बोल नहीं सकते, सोशल मीडिया पे आप बोल नहीं सकते। अगर आप हुकूमत वक्त के खिलाफ कोई बात लिखते हैं आपको ट्रोल किया जाएगा, आप कोई जायज़ बात भी लिखेंगे तो आपको एंटी नेशनल करार दिया जाएगा। ये जो इम्पैक्ट हैं उसके, जब आप पॉलिटिकली डीमोनेटाइज हो चुके हैं, ये उसके असरात हैं। उसके पॉलिटिकल इम्पैक्ट भी हैं। केसेस जो थे कम्युनल राइट्स से जुड़े केसेस, इनकाउंटर से जुड़े केसेस, देखते आप हैं 2014 के बाद किस तरीके से पॉलिटिकल केसेस जो हैं वो कमज़ोर होते चले गए। जो एक्यूज्ड थे, चूँकि वो बहुत मजबूत थे, मजबूत कुर्सियों पर बैठे थे, इसलिए वो धीरे धीरे या तो बरी होते गए या बेल दे दिया गया उनको, ये असर होता है। ये कल का वाक़या आप लोगों ने ज़रूर चेक किया होगा, इलाहाबाद हाई कोर्ट ने यूपी के चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ को गोरखपुर 2007 के दंगों से पूरी तरह बरी कर दिया। हालांकि उस एक मामले में CBCID को अखिलेश की सरकार और मायावती की सरकार, उसने प्रोसिक्यूशन की इजाज़त नहीं थी, जबकि 70 मिल्ले मुसलमान लखनऊ में बैठे थे। वो एक अलग पॉलिटिकल डिबेट है, वो मैं दूसरे हिस्से में बात करूंगा, लेकिन मैं सिर्फ ये आपको चंद मिसालें दे रहा हूँ। सोहराबुद्दीन इनकाउंटर केस का क्या हुआ, जज लोया की डेथ का क्या हुआ, गोरखपुर दंगों का क्या हुआ, इशरत जहाँ इनकाउंटर का क्या हुआ। ऐसा नहीं है कि हमारी अदलिया जो है उसको हम ये इल्ज़ाम लगाएं कि वो सीधे इसमें शरीक जुर्म है। अदलिया शरीक जुर्म न भी हो, लेकिन हो क्या रहा है वो आप सब देखते हैं। जब हाकिम जो है वो अगर केसेस को कमज़ोर करना चाहे तो उसके लिए चीज़ें बहुत आसान हो जाती हैं। एक बहुत मशहूर कहावत है कि जिस शख्स का कातिल अगर नहीं पकड़ा जाता है तो हाकिम वक्त उसका कातिल माना जाएगा। ये हाकिम वक्त की जिम्मेदारी होती है कि किसी मक्तूल के कातिल को तलाश करके सज़ा दे, और अगर वो सज़ा देने में नाकाम है तो उस कत्ल का जुर्म जो है वो उस हाकिम वक्त के सर जाएगा। वो नहीं होता है, क्यों? क्योंकि हाकिम वक्त ही अगर सबको बचाना चाहे, वो एक शेर है, बने हैं अहले हवस मुद्दई भी मुनसिफ भी, किसे अपना वकील करें किससे मुनसिफी चाहें। तो यही है कि हम वकील भी वही, मुनसिफ भी वही, तो फिर आप अपनी फरियाद लेकर कहाँ जाएंगे। ये एक दूसरा मसला है। उसके बाद जो इंस्टीट्यूशंस को सबवर्ट करने की कोशिश हो रही है, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट हो, चाहे इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया हो, तमाम जो इंस्टीट्यूशन जो बड़ी मेहनत से बनते हैं, और इस हुकूमत ने ना सही, पिछली हुकूमतों, पिछले 70 सालों में जो कुछ हुकूमतों और इंस्टीट्यूशंस बनाए थे, आज वो इंस्टीट्यूशंस अगर पूरी तरह कॉम्प्रोमाइज नहीं भी हैं तो वो शक के घेरे में तो यकीनन आ चुके हैं। और किसी इंस्टीट्यूशन के शक के घेरे में पड़ जाना, आप सोच सकते हैं कि उस इंस्टीट्यूशन के लिए कितनी बुरी बात है। और इसका यकीनी तौर पर नुकसान जो है वो पूरे मुल्क को होगा, लेकिन इमीडिएट नुकसान जो है वो सिर्फ मुसलमानों को दिखता है। अगर जुडिशरी कॉम्प्रोमाइज होती है और सोहराबुद्दीन इनकाउंटर से एक्यूज्ड बरी हो जाते हैं, जज लोया की डेथ से लोग बरी हो जाते हैं, इशरत जहां के इनकाउंटर से बरी हो जाते हैं, तो आपको ज़रूर लग सकता है कि इसमें चूँकि मुसलमान इन्वॉल्व हैं इसलिए मुसलमानों का नुकसान है। नहीं, ये सिर्फ मुसलमानों का नुकसान नहीं है, ये हिंदुस्तान की जो सेकुलर डेमोक्रेटिक पॉलिटी है उस पर ख़तरा है, उस पे हमले हो रहे हैं। और इसलिए इस वक्त उन लोगों को आवाज़ देने की ज़रूरत है जो लोग इस सेकुलर डेमोक्रेसी में यकीन रखते हैं। तो मैंने जो ये कहा कि इंस्टीट्यूशंस को सबवर्ट किए जा रहे हैं, सोशल साइंस इदारों को सबवर्ट किए जा रहे हैं, इंडियन हिस्ट्री कांग्रेस से लेकर इंडियन साइंस कांग्रेस तक में जो दखलंदाजी हो रही है वो चीज़ें यकीनन तश्वीशनाक हैं। और हमें उस पर बैठ के सोचने की ज़रूरत है कि जो इंस्टीट्यूशंस के सबवर्जन हो रहे हैं वो लॉन्ग टर्म इफेक्ट हैं, वो किसी एक सोहराबुद्दीन, किसी एक इशरत जहां, किसी एक गोरखपुर राइट का मामला नहीं है, ये हिंदुस्तान की बका का सवाल है। उसके बाद जो मैंने कहा कि जो दूसरे एक पॉलिटिकल इम्पैक्ट हैं,
जो हिंदुत्व का इतना गलबा हो चुका है कि जो दूसरी सियासी जमात हैं वो ये दिखाने में जुड़ गई हैं कि मैं ज़्यादा बेहतर हिंदू हूँ या आप ज़्यादा बेहतर हिंदू हैं। हिंदू एज ए वोट बैंक, जो पहले ये लव नहीं होता था, हिंदू एज ए वोट बैंक क्रिएट किया जा रहा है। राहुल गांधी ने जिस तरीके से मंदिर मंदिर घूमे, अब जनेऊ तक निकाल दिया गया उनको शिव भक्त करा दिया गया, वो शिव भक्त हैं या विष्णु भक्त हैं इससे किसी को कोई एतराज़ नहीं हो सकता है, वो मंदिर जाएं इससे भी किसी को कोई एतराज़ नहीं हो सकता है, लेकिन अगर वो गुजरात के विक्टिम्स के घर नहीं जाते हैं तो ये सवाल उनसे पूछा जाना। आप मंदिर यकीनन जाइए, वली दकनी की दरगाह को मिसमार कर दिया गया अहमदाबाद की सड़क पर, आपने उनके बारे में कुछ क्यों नहीं बोला? आपके सचिन पायलट जो राजस्थान के प्रेसिडेंट हैं कांग्रेस के, उन्होंने जुनैद के कत्ल पे कोई कुछ क्यों नहीं बयान दिया? उन्होंने अफजल के कत्ल पे क्यों नहीं बयान दिया? ये सवाल एक पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेटिव को देना होगा। इसलिए सवाल ये नहीं कि राहुल गांधी शिव भक्त हैं कि विष्णु भक्त हैं, ये नहीं है कि राहुल गांधी जनेऊ पहनते हैं या नहीं पहनते हैं, राहुल गांधी मंदिर जाते हैं कि नहीं जाते हैं, लेकिन अगर राहुल गांधी राजसमंद नहीं जाते हैं, अगर राहुल गांधी जोहापुरा नहीं जाते हैं, तो ये हमारे लिए मसला है कि इंडियन पॉलिटी का हिंदुआइजेशन हो रहा है। इससे आगे मैं बढ़ता हूं, और जो तीसरी बात मेरी ये थी कि इस सब में मीडिया का क्या दखल है। मीडिया के बारे में रवीश कुमार जो NDTV के मशहूर एंकर हैं, उन्होंने एक लफ्ज निकाला है गोदी मीडिया, यानी वो एक ऐसी मीडिया जो इख्तदार की गोद में बैठी है, हुकूमत की गोद में बैठ गई है। हमारे दोस्त और हिंदी के जानी मानी शख्सियत सुदीश पचौरी कहते हैं कि यह मीडिया की भक्ति काल का दौर है। यकीनन ये सारे अल्फाज बहुत अच्छे हैं, लेकिन उस अच्छाई के पीछे और उन अल्फाजों के पीछे जो कड़वाहट छुपी है, जो दर्द छुपा है, आप उसको जानने की कोशिश करिए। करण थापर ने अभी 2 या 3 दिन इंडियन एक्सप्रेस में एक पीस लिखा है कि इंडियन मीडिया जो वॉच डॉग हुआ करती थी अब वो गार्ड डॉग हो गई है, जिसका काम सिर्फ और सिर्फ अपने मालिक की हिफाजत करना या उसे पुचकारना, पसंद किया जाना उसका काम रह गया। फ्रॉम वॉच डॉग टू गार्ड डॉग, दीज आर नॉट माई वर्ड्स, दीज आर द वर्ड्स ऑफ करण थापर या सुदीश पचौरी, जिसका मैंने जिक्र किया। उन्होंने कहा है कि ये मीडिया के भक्ति काल का दौर है, या रवीश कुमार जिसे गोदी मीडिया कहते हैं। तो मीडिया सवाल है कि इसमें क्यों ऐसा कर रही है और कैसे कर रही है, ये भी मैं आपको बता दूं। कल प्रोफेसर असमर बेग कह रहे थे कि जब यूपी लोकल इलेक्शंस के नतीजे आए, जिसमें बीजेपी को मेरा ख्याल है पिछले इलेक्शन से बहुत ज़्यादा, एक मेयर की सीट शायद उन्होंने ज़्यादा जीत ली होगी या करीब करीब बराबर थे, और उस तरह से ऐसे मीडिया की हेडलाइंस चल रही थी, बीजेपी स्वीप्स उत्तर प्रदेश इन लोकल पोल्स, जबकि यकीनन हालात वैसे नहीं थे। जो पिछले बार उनके नतीजे थे तकरीबन उतने ही थे, या एक ज़्यादा होंगे या एक कम होंगे। डिस्पाइट फीवर द वैरियर इज ऑन द रोड, अमित शाह उनके लिए एक योद्धा नजर आते हैं। तो ये जो मैं 2-4 मिनट और लूंगा सर, बस नहीं वो उनसे मेरी सेटिंग हो गई है मैं 2-4 मिनट और वक्त लूंगा। तो ये जो मीडिया ऐसी करती है, ऐसा नहीं सिर्फ लोगों को लगता है बहुत पैसे एक फैक्टर हो सकते हैं, और पेड मीडिया की आप बात छोड़ दीजिए, अब तो एडवर्टीजमेंट एक नया हरबा है। मोदी सरकार ने अक्टूबर 2017 तक 3,755 करोड़ सिर्फ एडवर्टीजमेंट में खर्च किया है। ये जायज तरीके से और लीगल तरीके से मीडिया को दिया गया पैसा है, एडवर्टीजमेंट को दिया गया के नाम पे दिया गया पैसा है। पेड मीडिया में अब आपके लिए मुश्किलें खड़ी हो सकती हैं, इसलिए आपने दूसरा तरीका अपना लिया है। तो पेड मीडिया और एडवर्टीजमेंट के जरिए मीडिया को बाई करने की तो कोशिश है, लेकिन उससे ज़्यादा बड़ी बात है न्यूज रूम की जो सोशल स्ट्रक्चर है। एक दलित, एक मुसलमान आपको न्यूज रूम में डिसीशन मेकिंग प्रोसेस में नहीं देता है, वो उसी सोशल ग्रुप से आता है जिस सोशल ग्रुप के लोग इस हुकूमत के सपोर्टर हैं, तो यकीनन उनकी अपनी जो बायसनेस है वो उनके न्यूज रूम के डिसीशन मेकिंग में भी झलकती है। इसलिए हमें सिर्फ ये कि मीडिया नाकारी है, निकम्मी है, पैसे से बिक गई है, सिर्फ मामला नहीं है। हमें इसके और आगे जाएंगे कि द सोशल कंपोजिशन ऑफ द इंडियन मीडियाज न्यूज रूम्स, ये भी हमें जानने की ज़रूरत है कि क्या वहाँ कितने OBC हैं, कितने दलित हैं, कितने मुसलमान हैं, कितने औरतें हैं, कितने आदिवासी हैं। जब तक हम इन चीज़ों को नहीं समझेंगे तब तक हम पूरे मीडिया के
रोल को नहीं समझेंगे। और मैं अपनी बात बस अब एक आखिरी जो मेरा पॉइंट है वो कि ये सारी चीज़ें जो हो रही हैं वो क्यों हो रही हैं। 1947 से लेके 2017 और 2018 तक, उसके लिए मैं ज़ाती तौर पर दो बातें कहता हूँ। मैं प्रोफेसर असफर बेग की जो चाहूँगा, मेरा ज़ाती तौर पर ये मानना है कि जो राइट विंग 2014 में लेजिटिमेट थ्रू डेमोक्रेटिक पॉलिटिकल प्रोसेस वो कब्जा हुआ है, वो इतना वक्त इसलिए लगा कि देर वॉज अ गिल्ट अमंग द हिंदूज ऑफ इंडिया ऑफ एसेसिनेटिंग द बापू द महात्मा ऑफ दिस कंट्री। इस मुल्क के हिंदुओं को महात्मा गांधी के एसेसिनेशन का एक गिल्ट था, जिसकी वजह से राइट विंग फोर्सेस को 1947 के बाद से 2014 तक इंतजार करना पड़ा। ये मेरा मानना है, मैं गलत सही हो सकता हूँ। मैं चाहता हूँ प्रोफेसर जी, प्रोफेसर असमर बेग पॉलिटिकल साइंटिस्ट हैं, वो इस चीज़ पर गौर करें कि क्या मेरी लाइन, मेरी ये सोच सही है कि नहीं, कि क्या महात्मा गांधी का एक हिंदू के लिए कत्ल किया जाना राइट विंग फोर्स को रोकने में कुछ हद तक कामयाब रहा। दूसरा, नेहरू की अपनी ज़ाती पर्सनैलिटी। इस मुल्क को राइट विंग बनाने में 47 में कोई शख्स मौजूद था वो नेहरू के अपने वैल्यूज़, नेहरू के सेकुलर डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशंस में यकीन। तो मेरा ये कहना है कि हिंदुओं का गिल्ट टू किल महात्मा और नेहरू की पर्सनालिटी, अगर ये दो चीज़ नहीं होती तो जो नतीजे हमने 2014 में देखे हैं वो हम अगर 47 में ना सही कम से कम 64 में नेहरू की मौत के बाद यकीनन देख लेते। एक तीसरी बात, जो पूरी मुस्लिम पॉलिटिक्स पोस्ट 47 इवॉल्व की है, उसमें भी देखने की ज़रूरत है कि क्या मुसलमानों की जो टोकनिज्म और शैलो और जो फेक सेकुलरिज्म थी, क्या उसने एक हिंदू बैकलैश को इस मुल्क में जन्म दिया है। अगर लालू प्रसाद यादव हरे रंग की के गमछे और टोपी पहन के अवतार कराते हैं और टेलीविज़न पे उसको दिखाया जाता है और किसी मुसलमान की दुकान से 5000 टोपियाँ और 5000 तस्बीह ज़बरदस्ती उनके कार्यकर्ता कब्जा करके आते हैं और हुए अफतार करने वाले लोगों को, अगर रोजगारों को वो चोरी से मंगाया हुई टोपी और तस्बीह बांटते हैं और पूरे हिंदुस्तान के टेलीविज़न पे अगर वो प्रोजेक्ट किया जाता है लालू यादव हरे गमछे पहन के, या आप दरगाह शरीफ में जाके चादर चढ़ाते हैं और टेलीविज़न पे लाइव उसको ब्रॉडकास्ट किया जाता है, ये जो टोकनिज्म सेकुलरिज्म है उसने हिंदू बैकलैश धीरे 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 इस मकाम पर पहुँचाया है कि आम हिंदू एक आम मुसलमान से नफरत करने लगा है। आप इस तरह के सन्यास में बोलने में डरेंगे चूंकि ये पॉलिटिकली शायद करेक्ट न हो, लेकिन हमने जिस तरीके से मुस्लिम पॉलिटिक्स को इवॉल्व किया और जिस तरीके से सो कॉल्ड सेकुलर पार्टियों ने उस मुस्लिम पॉलिटिक्स को बढ़ावा दिया, उसकी वजह से जो सेकुलर लिबरल प्रिंसिपल्स मुसलमानों में होने चाहिए वो परवान नहीं चढ़ सका और बिल्कुल ही कॉन्जर्वेटिव एंटी और रिलीजियस लीडरशिप को क्लर्गी को जिस तरह से आपने प्रमोट किया उसका नतीजा यही होना था। ये वक्त 2014 में आया, वो पहले भी आ सकता था, 2014 में नहीं आता, 2019 में आता। इसलिए इस वक्त मुसलमानों को ये भी सोचने की ज़रूरत है कि पोस्ट 1947 हमने अपनी पॉलिटिक्स को कैसे इवॉल्व किया है, उसमें सो कॉल्ड सेकुलर पार्टियों का क्या चल रहा है, इसके मुझे बहुत लगता है कि बहुत तफसील से और गौर करने की ज़रूरत है। बस मेरा आखिरी सवाल कि इन हालात में आप करेंगे क्या, क्या फर्स्ट पोस्ट द सिस्टम ख़राब है, क्या आप प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन की मांग करेंगे। इट्स लॉन्ग जर्नी, इतना आसान नहीं है, वो एक लॉन्ग टर्म प्लान का हिस्सा हो सकता है। जो रिजर्व कॉन्स्टिट्यूएंसीज है एससी के लिए, करीमगंज असम में एक जगह है, पता नहीं आप कितने लोग जाते हैं, वहाँ 80% मुसलमान है, इट्स ए रिजर्व सीट। क्या आप डिलिमिटेशन के लिए लड़ाई लड़ेंगे कि वैसी सीटें जहां पर मुसलमान 70% हैं उनको डीलिमिटाइज करके उसे जनरल सीट करार दिया जाए ताकि मुसलमान एमपी बन जाए। लेकिन फिर मैं कहूंगा कि आप बन के भी क्या करेंगे। मैंने कहा कि यूपी लखनऊ में 70 मुसलमान बैठे हुए थे और मुजफ्फरनगर का दंगा हो गया, आजम खैते हुए वजीर माने जाते हैं, एक लफ्ज नहीं निकाल सके। आपके 70 एमएलए रहते हुए योगी आदित्यनाथ के खिलाफ जो सीबीआई को सिर्फ एक प्रोसिक्यूशन परमिशन थी, सिर्फ यादव को दस्तखत करना था और कुछ नहीं करना था, आप नहीं करवा सके। 2002 से अडवानी एंड अदर्स के खिलाफ बाबरी मस्जिद डिमोलिशन केस पड़ा है, तीन सो कॉल्ड मुसलमानों की हमदर्द
सरकारें यूपी में आई लेकिन वो एक दस्तखत नहीं सका कि उनके खिलाफ प्रोसिक्यूशन शुरू किया जाए। इसलिए तादाद का कम होना यकीनन परेशानी की वजह है, लेकिन तादाद बढ़ जाने से आपको कोई राहत मिल जाएगी इसकी कोई गारंटी नहीं है। इसलिए नहीं है कि आप टोकनिज्म में यकीन करते हैं, आप सोशल मूवमेंट्स में नहीं यकीन करते हैं, आप दलितों के साथ, ओबीसी के साथ, खवातीन के साथ, आदिवासियों के साथ एक सोशल मूवमेंट चलाने में यकीन नहीं करते हैं। मुसलमानों को लॉन्ग टर्म कुछ सुधार करना है तो उन्हें पहले सोशल मूवमेंट्स में आना होगा। आप सड़कों पे आए, आप हर जगह आए, उसके बाद आप मूवमेंट में शामिल होंगे, आपकी विजिबिलिटी बढ़ेगी, तो आप एमएलए एमपीज बनेंगे, ये बिल्कुल तय है। लेकिन पहली शर्त है कि आप मूवमेंट में आए। बस एक बात मैं जिग्नेश मेवानी का आप बहुत नाम सुन रहे हैं पॉलिटिक्स, मेरे अच्छे दोस्त हैं, जब वो स्ट्रगल के दौरान रहते थे तो वो रिक्वेस्ट करते थे मीडिया वालों को, यार इंटरव्यू चला दो, ये कुछ कर दो। आप में से कई लोग जानते होंगे, वो आम आदमी पार्टी के कन्वीनर थे गुजरात के। जब ऊना का हादसा हुआ उसके बाद उन्होंने मूवमेंट शुरू किया, उन्होंने पहला काम किया कि इस्तीफा दिया आम आदमी पार्टी से। आम आदमी पार्टी ऐसे भी गुजरात में कोई मजबूत नहीं है, लेकिन हमने पूछा आपने क्यों इस्तीफा दिया, बोले अगर मुझे दलित मूवमेंट चलाना है तो मैं पॉलिटिकल पार्टी में रह के नहीं चला सकता हूँ, क्योंकि पॉलिटिक्स की अपनी मजबूरियाँ होती हैं, मूवमेंट को उन मजबूरियों से आगे जाके काम करना होता है। आप अपने दिल पे हाथ रख के कहिए, क्या एक पूरे हिंदुस्तान में एक मुसलमान सियासतदान, मुस्लिम पॉलिटिशियन किसी मुस्लिम कॉज के अपनी पार्टी लाइन की मुखालफत कर सकता है? वो नहीं कर सकता है। तो फिर आप उसे चुनकर भेज कर होने के लिए क्यों ताली बजाने के लिए तैयार हैं? आप मुसलमानों को लड़ना सिखाइए, तमाम सोशल स्पेसेस को ऑक्यूपाई करना सिखाइए, एमएलए और एमपी अपने आप जाएंगे। इन्हीं अल्फाज के साथ मैं अपनी बातें ख़त्म करता हूँ, बहुत माफ़ी चाहता हूँ अगर मैंने वक्त लिया।